पलामू में भी स्वास्थ्य विभाग एचएमपीवी वायरस को लेकर अलर्ट मोड में है। सिविल सर्जन ने वायरस एचएमपीवी को लेकर कहा कि सर्दी खांसी बुखार के लक्षण अगर आए तो इसकी जांच कराने की अपील की। सिविल सर्जन ने आगे बताया कि जिले में जागरूकता अभियान भी चलाया जाएगा। आज की जो ये तैयारी के ही क्रम में हम लोग बात कर रहे हैं कि लोगों को इसके विषय में जानकारी दी जाए कि ये कैसे फैलता है और इससे हम कैसे बच सकते हैं। तो फैलने के लिए ये ड्रॉपलेट के माध्यम से फैलता है। जब कभी भी जो इन्फेक्टेड आदमी होता है, छींकता खांसता है, उससे उसके सानिध्य अगल बगल नजदीक के लोग उसको हायर करते हैं। ये 5 से 7 दिन में अपना सिम्टम दे देता है, जो उसका इंक्यूबेशन पीरियड है, और तब उस व्यक्ति को सर्दी होती है, खांसी होता है, गले में दर्द होता है, बदन में भी दर्द होगा, हल्का बुखार भी रहेगा। तो इससे बचने के लिए हमें, यदि किन्हीं को इस प्रकार का सिम्टम है तो वो छींकते खांसते समय मुंह को कपड़े से ढक लें। सबसे तो बेहतर होगा कि मास्क पहन लें, भीड़ भाड़ वाली जगह पर न जाएं और तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य सुविधा में जाकर इसका इलाज कराएं। आज की जो ये तैयारी के ही क्रम में हम लोग बात कर रहे हैं कि लोगों को इसके विषय में जानकारी दी जाए कि लाइक एंड शेयर वीडियोस, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। न्यूज़ 11 भारत, सच है तो दिखेगा।